अशोक लेलैंड की नई BS6 गाड़ियां आपको दमदार परफॉर्मेंस और एक सुरक्षित ड्राइविंग अनुभव प्रदान करने के लिए डिजाइन की गई हैं। एक निश्चिंत सफर के लिए हमेशा सतर्क रहें और चेतावनी लैंप के जलने की स्थिति में बताए गए निर्देशों का सावधानी पूर्वक समय से पालन करें। यदि गाड़ी चालू नहीं हो रही हो, बताई गई बातों की जांच करें। इग्निशन चाबी चालू करने के बाद यदि इंजन क्रैंक कर रहा हो पर चालू नहीं हो रहा हो तो डीजल की टंकी में डीजल के स्तर की जांच करें। ईट्स के बेहतर जीवन के लिए केवल BS6 डीजल ही भरें। डीजल फिल्टर पर मौजूद हैंड प्राइमर का उपयोग करते हुए एयर लॉक निकालें। डीजल की सप्लाई लाइन में किसी भी रिसाव या गांठ की जांच करें और उसे ठीक करने का प्रयास करें। अगर इंजन फिर भी शुरू नहीं हो रहा हो तो नजदीकी अशोक लेलैंड ऑथराइज्ड सर्विस सेंटर से संपर्क करें। यदि इग्निशन चाबी को चालू करने के बाद इंजन क्रैंक नहीं कर रहा है, ऐसी स्थिति में सहचालक सीट के पास मुख्य फ्यूज बॉक्स में बताए गए फ्यूज की स्थिति जांच करें। MDV ट्रक्स स्टार्टर फ्यूज 30 एम्पियर, फ्यूज बॉक्स पर बैठने की जगह F6। इग्निशन स्विच फ्यूज 30 एम्पियर, फ्यूज बॉक्स पर बैठने की जगह F10। EDC स्विच फ्यूज 5 एम्पियर, फ्यूज बॉक्स पर बैठने की जगह F34। EDC क्रैंक इनपुट 5 एम्पियर, फ्यूज बॉक्स पर बैठने की जगह FM8। ICV ट्रक्स क्रैंक इनपुट 5 एम्पियर, फ्यूज बॉक्स पर बैठने की जगह F06। MDV और ICV बस पहला फ्यूज बॉक्स, क्रैंक इनपुट 5 एम्पियर, फ्यूज बॉक्स पर बैठने की जगह F10। MDV और ICV बस दूसरा फ्यूज बॉक्स, EDC SW प्लस 5 एम्पियर, फ्यूज बॉक्स पर बैठने की जगह है F21। उड़े हुए फ्यूज को उसी रेटिंग के नए फ्यूज से बदल दें। महत्वपूर्ण फ्यूज और उनके बैठने की जगह गाड़ियों में अलग अलग हो सकती है। हमेशा फ्यूज बॉक्स के स्टिकर को पढ़ें। बैटरी के पीछे दिए ग्राउंड कनेक्शन बोल्ट के कसाव की जांच करें। फ्रेम साइड मेंबर के स्टार्टर मोटर ग्राउंड कनेक्शन के कसाव की जांच करें। यदि इंजन अभी भी क्रैंक नहीं कर रहा हो तो अशोक लेलैंड द्वारा प्रमाणित अपने नजदीकी सर्विस सेंटर से संपर्क करें।